हेलो फ्रेंड्स, कई बार हमारे घर में जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स होते हैं उसके साथ एक छोटी सी दिक्कत आती है कि उसके जो प्लग्स होते हैं उसका साइज़ छोटा होता है, लेकिन दीवार के अंदर जो सॉकेट्स लगे होते हैं वो साइज़ में बड़े होते हैं। अब छोटे प्लग जो हैं वो बड़े सॉकेट में नहीं रख सकते, तो हम इलेक्ट्रॉनिक्स का काम जो उसका यूज़ है वो हम कर नहीं पाते हैं। अब इसका छोटा सा तरीका है कि बड़े सॉकेट के अंदर छोटे प्लग्स कैसे लगें। तो आप बड़े सॉकेट के अंदर पहले एक मल्टी प्लग लगा दो, और जिसके अंदर छोटे छोटे पिंस के लिए प्लग जो लगाना होता है वो भी होते हैं। तो आप बड़े आराम से एक ही सॉकेट के अंदर मल्टी प्लग लगाने के बाद 2-3 इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का काम कर सकते हैं। प्लीज़ ट्राई करके देखिए मल्टीपल प्लग के साथ 2 से 3 इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के छोटे प्लग्स। ओके, थैंक यू।